देख सकते हैं गाइस, जो रात में आंधी आया था और बारिश हुआ है उसके वजह से काफ़ी क्षति हो गया है। जो गेहूं था पूरा गिर गया हुआ है और ये लगभग 20 दिन के बाद फसल तैयार हो जाता है, लेकिन सब गिर के सब नुकसान हो गया। मतलब ये सब पानी में पड़ा हुआ है, देख सकते हैं।